लड़की को बुढ़िया बेरहम जैसे मरती है। लड़की उठकर बैठ जाती है, लकड़ी खाने जाती है। तब एक लड़की खाना छीन लेते हैं और बोलती है, काम धाम तो करती नहीं हो, खाने के लिए टूट पड़ती हो। लड़की बर्फ तोड़ रही होती है। फिर राजा लड़की को बोलता है, अभी और काम करना है, लक्कड़ को काटो, उसके बाद खाना खाना। लड़की लक्कड़ को काटने लगती है। बुढ़िया, जल्दी जल्दी कम करो वरना मेरे से बुरा कोई भी नहीं है। यहाँ पर लड़की राजा से खाने के लिए मांगती है। राजा, काम धाम तो करती नहीं हो, खाने के लिए चली आती हो। लड़की को घसीटकर बाहर निकाल देते हैं। लड़की ठंड में अकेली जा रही होती है। लड़की को बहुत ठंड लग रहा होता है।